आज का दिन होने वाला है काफ़ी इंटरेस्टिंग। हाय गाइस, आज का दिन होने वाला है काफ़ी इंटरेस्टिंग बिकॉज़ आज है मकर संक्रांति। सो हैप्पी मकर संक्रांति एवरीवन। आज हम काफ़ी सारे ब्लैंकेट्स एंड काफ़ी चीज़ें लाए हैं जो हम डिस्ट्रीब्यूट करने वाले हैं। जो भी जिनको भी नीड है, चाहे वो हमारे हाउस हेल्प हैं और हमारे स्वीपर्स हैं और भी कोई है जो हमें हमारे नेबरहुड में जिसको ज़रूरत है। सो वी आर गोइंग टू डिस्ट्रीब्यूट। खाने पीने की चीज़ें हैं कुछ एंड ब्लैंकेट्स हैं एंड थोड़ा बहुत और सामान। सो यू विल सी। और विवान ही मैं तो विवान के हाथ से डिस्ट्रीब्यूट करवाने वाली हूँ, तो आप देखेंगे आज। और अभी मकर संक्रांति की मॉर्निंग है। मैं आज टाइम से नहा ली हूँ, मतलब और विवान भी नहा लिया है। मैंने विवान को उठते ही नहा दिया था। और खाने में आज हमारा, क्योंकि हम हमेशा मकर संक्रांति पे घर पे सुबह आलू पूरी हलवा ऐसी कोई चीज़ ही बनती है, तो वही बनने वाली है। आज मेरी ड्यूटी नहीं है। आज खाना बन रहा है ऊपर, यानी कि मेरी सिस्टर इन लॉ के पास, और मेरी मदर इन लॉ और मेरी सिस्टर इन लॉ, वो दोनों खाना आज का वो प्रिपेयर करने वाली है। अभी मैं फ़िलहाल फ्री हूँ, तो मैं कॉफ़ी पी के वैसे ऊपर जाने वाली हूँ। सो आई एम गोइंग टू सी क्या क्या बन रहा है, कैसे बन रहा है, एंड आई विल कीप यू अपडेटेड। बाय बाय। रोज नहीं, आप कभी कभी हाथ आते हो। पर अच्छा। आज की टेस्टी आलू की सब्जी बना रही है हमारी सास। हाँ, आ रही हूँ। इसको चढ़ा दो बेटा। अब वो नहीं, हाँ, इसमें ढक्कन लॉक है। अंकल को गिफ्ट देखेंगे बिकॉज अंकल को सर्दी लगी है, वेरी कोल्ड। अभी अंकल आएंगे ना, अंकल को देंगे, ठीक है। सिट पकड़ो, हैंड में पकड़ो, ये अंकल को देना है, ठीक है। दे दो दे दो दे दो दे दो। कर दिया इधर में। चलो इसके अंदर ये पूरी डाल देते हैं। एक नैपकिन दो वृंदा, एक नैपकिन दो। विवान के पास आटा है। मेरी नील थोड़ी सी कम है। विवान पुटिया बाउल है। से थैंक यू। मेरे को नहीं चाहिए सब्जी, मैं not like। वाई आलू की सब्जी के बिना कौन खाता है पूरी? I like ओके, थोड़ी सी जस्ट लिटिल बिट। ओके, यू लाइक हलवा? या बट हलवा अभी बनना है, अभी वो बनी है, खीर बनी है। इफ यू वांट। विवान वेट, आई एम गिविंग यू पूरी। यो वन मोर। दादी भी बना रही है हलवा। आज दादी है हमारी शेफ, और रेनू आंटी। चलो विवान, कैसे है? हाँ, तो मम्मा यहाँ पे है, वो तो दीदी है। मैं इसको जब से देख रही हूँ कि ये मम्मा कर रहा है, दिमाग खा रहा है। मम्मा दादा की खीर। आलू की सब्जी इज वेरी नाइस। मम्मा
अब इसको खाना भी खिलाना होता है क्या? ये लो विवान, वेरी नाइस। जल्दी का होगा ना। हाउ इज इट? ये दादी ने बनाया। नाइस। ये लीजिए। वृंदा दीदी आपकी मम्मा है? वृंदा दीदी आपकी मम्मा है? गुस्सा करा। स्मॉल बाइट, स्मॉल बाइट। प्लेन प्लेन दे दो। ये दीदी को दे दो गिफ्ट। अभी रुक जा, इधर आ जा भाई। दीदी दीदी इधर आ जा। और क्या देना है? कंबल। ये लो दीदी को ब्लैंकेट दे दो। एक पन्नी में डाल दो। नहीं, 1 ब्लैंकेट दे दिया दीदी को। दे दिया, ले लो। और क्या है? ये भी दे दो दीदी को। दीदी को दो। दीदी इधर आ जा भाई, अपना पर्स में लिया। वेट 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 वेट, दादी इज गिविंग। ऐसे पकड़ो, आप भी खड़े हो जाओ। दीदी को ब्लैंकेट भी ले ले भाई। लो ब्लैंकेट भी ले लो। और दीदी ये देना दीदी को एक हैप्पी हैप्पी बोलो, हैप्पी संक्रांत। एक बेटा एक। नहीं विवान दे दिया, दे दिया, दे दिया हमने। अब दीदी को बस वो देना है, आटा देना है दीदी को। हाँ, आटे की थैली। लो लो। चलो विवान गो। लो विवान चलो। पंडित जी को दो, पंडित जी को दो। आप पंडित जी नमस्ते। दीदी को भी। Noodles for Vivan. Let's go. Vivan. Wow. नूडल्स नहीं है, कुछ नहीं डाला। आ जाओ चलो। वृंदा आपके लिए डाल दो नूडल्स। Noodles is nice. Nice. दिखाओ।
है 15th of Jan and we are going out for dinner with our family because कल यानी कि 16th of January को मेरे हस्बैंड का बर्थडे है and we'll be going to Chandigarh for his birthday. So that's why we planned that we'll go for a dinner a day before. So stay tuned. बैठो अनन्या बैठो आप भी। सब काटो, सब हाथ लगाओ। Happy birthday to you. Happy birthday dear. Happy birthday to you. करो। इसको मम्मा खिलाएगी। वो दोबारा आएगा, अटेम्प्ट करेगा दोबारा। ना दोबारा फोन आएगा।